आउज़ आउज़बल्बिनीम बिस्मिल्लर दुआ इबादत का मगज़ है दुआ इज़ हाल मार्क ऑफ इबादा के कुरान कलाम है अल्लाह का इंसान से और नमाज कलाम है इंसान का अल्लाह से तो हकीक़त में ये जो नमाज है ये इंसान की गुफ्तु है मनाजात है उसकी स्पीच है उसका मुकालमा है अल्लाह सुबहाना तला के साथ हमारा जो दीनी हल्का है उसने नमाज के एक बहुत अहम पहलू से हमें बेखबर रखा और उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे यहाँ जो एक कल्चर है ना एहतियात और खौफ का एहतियात की कोई चीज ऐसी ना हो जाए कि जिसके नतीजे में ये जो सेक्रेड एक रिलेशनशिप है अल्लाह सुबह वो मुतासर हो तो ये गैर जरूरी एहतियात और खौफ ने हमें बहुत सारी चीजों में कंप्रोमाइज करने पर मजबूर किया नमाज के हवाले से मैं आपसे जो गुफ्तगुआज करूंगा हो सकता है कि वो गुफ्तु आप में से बहुत सारे लोगों के लिए बड़ी शौकिंग हो लेकिन हमें देखे हम साठ पैंसठ साल के हो गए हम अब जाकर इन बातों को सीख रहे हैं कि जो हमें बहुत बचपन में सिखा देनी चाहिए थी दुआ हकीकत में इंसान का कलाम है अल्लाह से इंसान की मनाजात हैं अल्लाह से और उसका जो बेहतरीन स्टेशन है दुआ का वो आपकी नमाज है देखिए नमाज में इबन कैयम रहमत ये बात कहते हैं कि नबी पाकलम सात मुकाम पर अल्लाह से दुआ करते थे तकबीर तहरीमा अल्लाह अकबर के बाद रुकू में जाकर रुकू से खड़े होकर सजदे में दो सजदों के दरमियान और फिर आखिर में इत्मीनान के साथ सलाम फेरने से पहले तशद के लिए आप जब बैठते हैं तो आप दुआ फरमाया करते थे इब्ने हज़म हो अबू हनीफा हो इब्ने क़य्यम हो हमारे आज के जो स्कॉलर्स हैं उनमें ज़ाकिर नाइक हो उसमें मौलाना इसहाक हो उसमें यासिर कादी हो उसमें शेख वलीफ बस्यूनी हो तमाम अरब उमा के दरमियान ये कंसेंसिस है ये इजमा है फिख का कि आप अपनी जबान में अल्लाह से फर्ज नमाज में भी नफिल नमाजों में तो आप कर ही सकते हैं फर्ज नमाजों में भी आप अल्लाह से अपनी जबान में दुआ मांग सकते हैं ये इजमा है फ़िका का और मैंने ये सारे के सारे मौक़ जो है ना अपने पास जमा किए तमाम लोगों के रिटिन और तकरीरें इमाम अबू हनीफा का मौक़ तो यह है कि अगर आपको अरबी आती भी है लेकिन अगर आपकी मदर टंग अरबी नहीं है तो आप अपनी मदर टंग में मादरीबान में अल्लाह से नमाजों में दुआ मांगें यानी देखिए ये इनकलाब आ जाए हमारी नमाजों के अंदर ये जो आज नमाज हमारे लिए बोरिंग हो गई मुश्किल हो गई बोझल हो गई हमें अपने आप को पुश करना पड़ता है इसलिए कि अल्लाह का हुक्म है अल अल्फा हमें इस कॉल पर लब कहना है लेकिन इसमें शौक और इसमें लॉन्गिंग और इसमें आपकी मोहब्बत और खुशी का शामिल होना उसके लिए ये बहुत जरूरी है कि नमाज को अपनी दुआओं का मरकज बनाइए इसीलिए देखिए नई पाकलम अगर तूफान आता देखते थे तो आप ये नहीं कि अपने हाथ उठा लेते थे नहीं आप नियत करते थे नमाज की और अल्लाह से दुआएं करते थे नबी पाक वसल्लम से कोई एक सही हदीस साबित नहीं है कि नमाज के बाद आपने हाथ उठाकर दुआ मांगी हो सहाबा एक दूसरे से पूछा करते थे अगर कोई आदमी जल्दी नमाज पढ़े तुमने अपनी नमाज जल्दी खत्म क्यों की क्या तुम्हारे पास अल्लाह से मांगने के लिए नहीं था यानी उनकी नमाजें अल्लाह से मांगने का स्टेशन थी उनकी दुआओं का स्टेशन थी मैं आपसे कहता हूं कि अपने कयाम में अपने सुजूद में और आखिर में जब आप बैठते हैं सलाम फेरने से पहले अल्लाह से खूब दुआएं मांगी और उसके बाद सलाम फेरिए इबन कईयम रहमत ये बात कहते हैं कि अजीब मामला है कि तुम बादशाह के सामने जब मौजूद हो और तुम बादशाह के सामने अपनी दरख्वास्त पेश ना करो अपनी हाज़ात पेश ना करो और जब उस बादशाह के दरबार से बाहर आ जाओ दरवाजे से गेट से फिर तुम्हें याद आए कि मैं ये मांग लेता और मैं वो मांग लेता इबन कैयम कहते हैं जब तुम नमाज में होते हो तुम अल्लाह से करीब तरीन स्टेशन पर होते हो जब हम तकबीर तहरीमा कहते हैं तो उसके बाद हम बिल्कुल दूसरी दुनिया में चले जाते हैं वो दुनिया अल्लाह से सेबत की दुनिया है वो दुनिया अल्लाह से ताल्लुक की दुनिया है इसीलिए जब आप अपनी नमाज खत्म करते हैं तो आप अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह कहते हैं आप किसको सलाम कर रहे हैं आप ऐलान करते हैं कि आप मैं उस दुनिया से इस दुनिया में वापस जा रहा हूं आप अंदाजा कीजिए अपनी नमाज में अपने सजदों का कि जब आप गिड़ गिड़ा कर जैसे पैर पड़ जाता है आदमी गिड़ गिड़ा कर सजदे में अल्लाह से मांग रहे हैं फिर आपके सजदे दस सेकेंड और बीस सेकेंड के नहीं होंगे ये सजदे आपको बोझल नहीं महसूस होंगे बल्कि इन सजदों में आपको एक लुत्फ आएगा आपको एक मिठास आएगी तो मेरे भाइयों दोस्तों साथ अपनी नमाजों में दोबारा से जिंदगी पैदा कीजिए दुआ किताब से पढ़ने का नाम नहीं है रटे हुए जुमलों को दोहराने का नाम नहीं है दुआ तो हकीकत में आपके दिल की आवाज है आपके दिल की सदा है मैं जब उमरे और हज पे जाता हूं मैं देखता हूँ लोग किताबें पढ़ रहे हैं वहां किताबों की जरूरत नहीं है अपने दिल से अपनी जबान में आप जिस तरह अल्लाह से मांग सकते हैं मांगिए अल्लाह को हर जबान का इल्म है वो शेख वलीद बसीूनी कहते हैं ना कि लोग कहते हैं कि अरबी में दुआ मांगिए कौन सी अरबी भाई अरबी तो अब बदल गई वो फसा अरबी तो कोई बोलता ही नहीं है अब मराकों की अरबी अलग है स की अरबी अलग है अलजेरिया की अरबी अलग है सऊदी अरबी अलग है कौन सी अरबी में आप बात करते हैं अल्लाह को हर जबान का है नमाज अल्लाह से ताल्लुक जोड़ने का नाम है और उस ताल्लुक के लिए आप जहाँ अरबी में सूरह फातिहा पढ़ते हैं कुरान पढ़ते हैं सुबह रब लजीम पढ़ते हैं सुबह रब पढ़ते हैं उसके साथ अपनी जबान में अल्लाह से इस तल्लुक़ को मजबूत कीजिए अपनी हाजतें अल्लाह के सामने पेश कीजिए अल्लाह से मनाजात कीजिए अल्लाह से शिकवा शिकायत कीजिए अल्लाह सुबहाना तआला आपकी दुआओं को सुन रहा होता है वो आपसे करीब है अल्लाह हमें हिदायत दे अल्लाह हमें इस बात की तौफीक दे कि हम इसका भरपूर फायदा उठा सकें रहमतुल्लाहि व बरकातहू